अगर आप भी एक यूट्यूबर है तो आपको पता होगा कि साउंड इफ़ेक्ट्स यूज़ करने से वीडियो कितना इंटरेस्टिंग बन जाता है, लेकिन कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट्स मिलना कितना मुश्किल है। इसी परेशानी को दूर करने के लिए मैं लाया हूँ मोर देन 50 साउंड इफ़ेक्ट्स। और ऐसे मोर देन 50 साउंड इफ़ेक्ट्स डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं।